घर में है, पर वैल्यू कोई समझता नहीं। मैं तुलसी हूँ रे, सर्दी खांसी और इन्फेक्शन दूर रखता हूँ। मुझे चबा और स्ट्रॉन्ग बन। मैं नीम का पत्ता हूँ रे, मुझे चबा और डिफरेंस खुद देख। तेरी बॉडी का पूरा कचरा साफ, स्किन ग्लो करेगी और पिंपल्स को बाय। मैं पपीते का पत्ता हूँ रे, तेरा ब्लड स्ट्रॉन्ग बनाता हूँ, प्लेटलेट्स बूस्ट करने में हेल्प करता हूँ। मुझे चबा, बॉडी स्ट्रॉन्ग बन जाएगी। मैं पीपल का पत्ता हूँ रे, तेरी सांस और हार्ट को सपोर्ट करता हूँ। पुराने टाइम से आयुर्वेदिक यूज। मुझे चबा, असली पावर फील कर। मैं अमरूद का पत्ता हूँ रे, मुझे खा, तेरे पेट का बॉडीगार्ड हूँ। डाइजेशन स्ट्रॉन्ग और प्रॉब्लम कंट्रोल और टेंशन खत्म।